कैसे हो दोस्तों। आज की वीडियो हम करने वाले हैं Realme X2 की अनबॉक्सिंग। बेसिकली ये जो फ़ोन है Realme XT का एक अपग्रेडेड वर्जन है जो कि अभी अभी इंडिया में लॉन्च हुआ है कुछ दिन पहले ही। और ये जो है काफ़ी अच्छे प्राइसिंग के साथ आती है और इसमें क्या क्या देखने को मिल जाता है इस वीडियो में बात करेंगे। बेसिकली ये जो है अनबॉक्सिंग एंड फर्स्ट इंप्रेशन टाइप वीडियो है, तो अब ज़्यादा एक्सपेक्टेशन मत रखना। बट अगर ये फ़ोन आपको लेना है, इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन जाननी है और भी सेल्स आने से पहले आपको ये जानना है कि क्या ये डिवाइस आपके लिए परफेक्ट है या नहीं दूसरे कंपटीशन से, तो आप जो है जो कमेंट सेक्शन है उसका फुल यूज़ कर सकते हैं। आपके जितने डाउट्स है आप जाके पूछिए और वहाँ पर जितनी जल्दी हो सके ना मैं उसके लिए डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए ले आऊँगा। तो वहाँ पर होगा ये कि आपके सबके क्वेश्चन एक साथ आएंगे, तो आपके सबके डाउट जो है एक साथ क्लियर हो पाएंगे। तो ज़रूर से वहाँ पर आप कमेंट करना। बाकी बात करते हैं बॉक्स कंटेंट की, तो आपको देखने को मिल जाता है ये कवर। एक बात तो कहनी है कि ये जो Realme जो बॉक्स के साथ कवर मतलब फ़ोन में के साथ जो कवर प्रोवाइड करती है स्टॉक कवर, काफ़ी बढ़िया मतलब पूरी अच्छे से फिटिंग मिल जाती है, बहुत ही टाइट रहता है। इसके अलावा जो कैमरा बम्प है उसको भी गार्ड बहुत हद तक कर देता है। बहुत हद तक इसलिए क्योंकि कभी दिखता ही नहीं है, आप कह लो तो कभी दिखता ही नहीं है, मतलब इसका बम बाहर निकला हो तो काफ़ी बढ़िया कवर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा केबल आपको बहुत ही मोटी सी देखने को मिल जाती है। चार्जर मिल जाता है जो कि वूक 3.0 को सपोर्ट करती है और ये 30 वाट का एक बड़ा सा चार्जर है। और ये OnePlus यूज़ करती है ये सेम टाइप की चार्जर, सेम टाइप का अंदर आपको सर्किट देखने को मिल जाता है। तो ये व्रैप चार्ज के काम भी आ जाएगा। तो इनकेस अगर आपके पास OnePlus के डिवाइस है तो आप इसको यूज़ करके चेकआउट कर सकते हैं। बाकी डिवाइस के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी देर। तो यहाँ पर जो डिवाइस है आप देख सकते हैं कितना क्यूट लग रहा है ग्रीन कलर में। बेसिकली इसको इंडिया में नेम स्कीम किया गया है पर्ल ग्रीन के नाम से, जबकि चाइना में इसका नाम जो है एवोकाडो ग्रीन है। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता सकते हैं कि आपको एवोकाडो ग्रीन पसंद है या फिर पर्ल ग्रीन पसंद है। बेसिकली मुझे जो है एवोकाडो ग्रीन काफ़ी यूनिक सा लगता है, तो मुझे अच्छा लगता है कि यार एवोकाडो ग्रीन अगर होता तो बहुत ही बढ़िया रहता है। बाकी लुक वाइज डिवाइस नो डाउट काफ़ी बढ़िया है। इन हैंड फील काफ़ी लाइट है, काफ़ी लाइट वेट एक सैंडविच डिज़ाइन देखने को मिल जाता है प्लास्टिक फ्रेमिंग के साथ। और ग्लास बॉडी गोरिल्ला ग्लास वर्जन 5 देखने को मिल जाता है दोनों तरफ, तो नो डाउट आपको काफ़ी अच्छी एंड हैंड फील भी दे देती है। बाकी पकड़ने में कोई दिक्कत नहीं है। और जो स्टॉक केस है ना, जैसे कि मैंने बताया काफ़ी कंप्लीट है, मतलब हर तरफ से इसको प्रोटेक्ट आपको कर देता है, ऊपर से नीचे से जहाँ आपको ज़रूरत होती है। इवन कि ये टाइप सी जो आपका पोर्ट है ना उसको भी ढक देता है। बेसिकली बहुत लोगों को टाइप सी पोर्ट ढक जाता है तो बहुत प्रॉब्लम्स भी होती है। और ये जो कवर है ना बहुत ज़्यादा टाइट है, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। बाकी हम इसको थोड़ी देर सेटअप कर लेते हैं फिर आपको बताते हैं। तो हमने जो इसको कॉन्फ़िगर कर लिया ऑलमोस्ट, और लास्ट स्टेप है हम इसको स्किप कर देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो कि कलर 6.1 देखने को मिल जाता है। और कलर OS के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते तो काफ़ी ज़्यादा फीचर रिच है स्टॉक UI से। और बेसिकली सबका अलग अलग टेस्ट होता है। बेसिकली ये फीचर रिच है तो आपको पसंद होगा। तो अगर आप मेरे जैसे बंदे हो जिनको शॉर्टकट बहुत कुछ चाहिए, तो यहाँ पर आपको ऐप ड्रॉअर भी देखने को मिल जाता है। बट एक चीज़ मुझे इस डिवाइस में बहुत अजीब सी लगी कि इतने सारे आपको ब्लॉटवेयर देखने को मिल जाते हैं। हालांकि ये सब अनइंस्टॉलेबल है बट देखने को मिल जाते हैं, तो ये कोई बुरी बात नहीं है। जब तक आपका ये ब्लॉटवेयर जो है अनइंस्टॉलेबल है आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर हम इन सबको इंस्टॉल कर लेते हैं फिर आपको आगे बढ़ के दिखाते हैं। तो यहाँ जो हमारा डिवाइस है उसमें से हमने ब्लॉटवेयर बहुत कुछ हटा दी है। अब यहाँ पर बारी आ जाती है इसके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन जानने की। तो हम जाएंगे इसके अगर अंदर इन्फॉर्मेशन, तो आप नेविगेशन कीज़ वगैरह को ऐसे चेंज कर सकते हैं अपने मनपसंद डिज़ाइन में। बाकी हम अबाउट फ़ोन्स पे जाते हैं तो अबाउट फ़ोन में कुछ और इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी, जैसे स्टोरेज। तो यहाँ पर देख सकते हो कि आपको 128 GB में से 114 GB जितना खाली देखने को मिल जाता है। इसके अलावा जो रैम आपको देखने को मिल जाता है एम्प्टी रैम 6 GB में से आपको अराउंड 3 GB देखने को मिल जाता है। हालांकि ये आपको कंप्लेन मोस्टली नहीं होगा मल्टीटास्किंग के वक्त,
बट ये खाली जितना देखने को मिल जाता है, मैंने आपको कह दिया, मुझे कहना पड़ता है, नहीं तो बाकी तो डिवाइस की परफॉर्मेंस में इतना ज़्यादा ड्रॉपेज देखने को नहीं मिलता। बाकी चीज़ें तो आपको रिव्यू में करके मैं बताऊंगा। और मैं फ़र्स्ट इंप्रेशन कैमरा के ऊपर दूँ तो यार कैमरा मुझे काफ़ी सही लग रहा है फ़िलहाल के लिए तो, बट ये चीज़ें भी जो है एक अच्छे रिव्यू में कंप्लीट हो पाएगा, एक इतने छोटे से अनबॉक्सिंग वीडियो के ज़रिए बोला नहीं जा सकता, क्योंकि एक फ़र्स्ट इम्प्रेशन है। आप कोई भी चीज़ को फर्स्ट टाइम जज करके नहीं बोल सकते बेसिकली, तो आपको जो कवर है उससे जज नहीं करना चाहिए, आपको अंदर जाके इसके बारे में पता करना चाहिए कि कैसा ये परफॉर्म करता है, कितना रीच चाहिए, उसके बारे में आपको मैं अगली डिटेल वीडियो में आपको ज़रूर से बताऊंगा। बाकी कमेंट सेक्शन जैसे कि मैंने बताया, आप कमेंट सेक्शन में जाके जल्दी से कमेंट कर सकते हो आपके डाउट्स, मैं जल्दी से जल्दी इसको कवर कर पाऊँगा। तो यहाँ पर एक और शॉट ले लेते हैं। बाकी सेल्फ़ी मैंने कुछ 2-4 लिए हैं बाद में, सेल्फ़ी काफ़ी अच्छे निकल के आए, डिटेल काफ़ी डिसेंट लगी मुझे। बाकी तो जो बैक कैमरा के सैंपल है ऑटो मोड में, वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, और मैं फ़र्स्ट इंप्रेशन में मतलब बहुत हद तक एग्री करता हूँ कि ये हल्का सा बेटर है नोट 8 प्रो से, हल्का सा कुछ मामलों में भी, इवन कि डायनामिक रेंज के मामले में भी जो है नोट 8 प्रो से बेटर है, तो ये रियलिटी है। बाकी जो स्नैपड्रैगन 730G है, ये अपने आप में काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर है, गेमिंग करवाने के केपेबल। तो अगर आपका बजट है 20 के और आपको गेमिंग करनी है तो हाँ, आप जा सकते हैं मीडियाटेक के G90T के साथ, और अगर आपको स्नैपड्रैगन पसंद है तो आप जा सकते हैं 730G के साथ। तो ये दो ऑप्शन आपको इस बजट में मिल जाते हैं, और डिफरेंसेस ज़्यादा देखने को नहीं मिलते। हालांकि ये एमोलेड के साथ आती है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ आती है, और इसको जब मैंने बाद में फिंगरप्रिंट इन डिस्प्ले जो है सेटअप किया लेटर, जब ये वीडियो मैंने कंप्लीट किया, तो फिंगरप्रिंट काफ़ी फास्ट है, बट ऐसा नहीं है कि यार बहुत ही ज़्यादा फास्ट, मतलब टच करते एकदम खटाक से खुल जा रहा है, ऐसा नहीं है। जैसे आपका बैक फिंगरप्रिंट जैसे काम करता है, बस नॉर्मली वैसे ही काम कर रहा है, बट हाँ फास्ट ज़रूर है। एक कन्वीनियंट फीचर ज़रूर है कि आपके सामने आप डिस्प्ले को टच करके इसको ओपन कर सकते हैं। बाकी फ़ोन काफ़ी बढ़िया लगा मुझे, कोई भी इसके कंप्लेंट्स नहीं है इन स्टार्टअप। बाकी इसके ऊपर आपको डिस्प्ले में एक प्रोटेक्टर देखने को मिल जाता है प्लास्टिक का, जो कि काफ़ी एक और बढ़िया बात मिल जाता है रियलमी की तरफ से कि आपको जो है कंपनी प्रोवाइडेड एक स्क्रीन प्रोटेक्टर देती है, जो कि काफ़ी बढ़िया लगता है। बाकी यहाँ पर आप सिम ट्रे के बारे में थोड़ी सी बात कर लें तो आपको डुअल सिम प्लस SD कार्ड का स्लॉट देखने को मिल जाता है, जो कि अगेन एक और बहुत ही बढ़िया बात है कि आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं। आप चाहो तो 628 वाला मॉडल लोगे तो इसमें आप और एक्सपेंड कर सकते हो। बाकी 464 वाला जो है मैं इतना ज़्यादा आपको रेकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि 730 जो एक प्रोसेसर है उसके लिए एटलीस्ट 6 GB रैम एनफ होना चाहिए उसको आगे बूस्ट करने के लिए। तो इतने वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, अगले आने वाले वीडियोज़ के लिए आप ज़रूर से वेट करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। तो मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।